क्या आपका बच्चा बार-बार खाँसी और जुकाम से परेशान रहता है? एक इन्फेक्शन खत्म नहीं होता कि दूसरा इन्फेक्शन फिर स्टार्ट हो जाता है। हर महीने डॉक्टर्स की विज़िट, ढेरों मेडिसिन, फिर भी स्लीपलेस नाइट्स। तो आज हम इसी बारे में कि बच्चों में जो खाँसी जुकाम बार-बार होता है, ये कितना नॉर्मल है? कब इसके लिए हमें वरी करना चाहिए एज़ ए पेरेंट? हम इसी बारे में बहुत संक्षेप में बात करेंगे। मैं हूँ डॉक्टर बिलाल खान। मैं धर्मचर्या नारायणा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल में बच्चों के विभाग का हेड ऑफ डिपार्टमेंट हूँ और मैं आज आपसे इस बारे में बात करूँगा। तो सभी माता-पिता को सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि जब बच्चे छोटे होते हैं, 6 महीने से लेके 6 साल तक के बच्चे होते हैं, उनमें 6 बार से लेके 8 बार तक नॉर्मल खाँसी जुकाम होना ये एक आम बात है। और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ आम बात है क्योंकि जब बच्चे ये छोटे बच्चे होते हैं, इनकी कोई इम्यूनिटी नहीं होती, ये अभी इम्यूनिटी डेवलप कर रहे होते हैं। हर बार इस वातावरण में बहुत सारे वायरस हैं, हर बार इन्हें कोई एक नया वायरस मिल जाता है, इनसे कॉन्ट्रैक्ट होता है उस वायरस का और ये खांसी जुकाम डेवलप करते हैं। तो ये इनके लिए एक रूटीन प्रोसेस है और ये जो प्रोसेस है इसके थ्रू ये अपनी इम्यूनिटी डेवलप करते हैं। दूसरा, जो बच्चे छोटे बच्चे होते हैं वो लाइक आइदर दे गोइंग टू द प्ले स्कूल्स, अपने नॉर्मल स्कूल जा रहे हैं या फिर अपने किसी डे केयर में जा रहे हैं, तो वो वहाँ पर एक शेयर्ड स्पेस को शेयर करते हैं, टॉय शेयर करते हैं और बड़ा ये कॉमन माध्यम होता है कि एक बच्चे से दूसरे बच्चे में फैलने के लिए उन्हें इसलिए ज़्यादा इन्फेक्शन होते हैं। तीसरी चीज़ कि जब भी ये हमारे बड़े-बूढ़े भी कहते हैं कि जब भी मौसम चेंज होता है उस टाइम पे थोड़ी एहतियात बरतनी चाहिए क्योंकि उस टाइम पर इन्फेक्शन ज़्यादा फैलते हैं। तो इसी तरीके से तो ये एक बड़ी नॉर्मल चीज़ है कि जब भी मौसम चेंज होगा, हमेशा वायरस जो हैं वो ज़्यादा एक्टिवेट हो जाते हैं, उनके लिए एप्रोप्रिएट एनवायरनमेंट होता है और इसलिए बच्चों में ज़्यादा इन्फेक्शन होता है बिकॉज़ ऑफ लो इम्यूनिटी। एक और बड़ा कारण है बार-बार खाँसी-जुकाम का होने का, वो है एलर्जीज़, जो नॉर्मल वायरस से थोड़ा डिफरेंट होती हैं और इसमें सबसे एक जो बड़ा डिफरेंस होता है वो यही कि जो नॉर्मल मौसमी खांसी-जुकाम होता है वो बुखार के साथ आता है और इस जो एलर्जीज़ होती हैं जनरली वो बिना बुखार की होती हैं। तो इसमें भी बच्चे को बार-बार खांसी होना, बार-बार जुकाम आना, बहुत सारी छींकें आना, ये सारी चीज़ें लगी रहती हैं। ख़ास तौर पे कुछ और ये एलर्जी जो है वो डस्ट से हो सकती हैं, पॉल्यूशन से हो सकती हैं, अगर आपके परिवार में कोई पेट एनिमल्स है तो उससे हो सकती हैं, अगर आपके परिवार में कोई स्मोक करता है तो बच्चों के लिए बच्चों के जो सेंसिटिव रेस्पिरेटरी सिस्टम है ये उसको भी खांसी जुकाम में तब्दील कर सकता है। सो वैसे किसी भी जो कॉमन खांसी जुकाम होता है उससे घबराने की ज़रूरत नहीं होती है। वो नॉर्मली 3 से 5 दिन में और होम रेमेडीज़ पे ठीक है, वो जनरली ठीक हो जाता है या थोड़ा बहुत कभी-कभी उसको पैरासिटामोल या एक कफ सिरप की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन कुछ ख़ास बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है कि जो इसी जुकाम खाँसी की तरह देखने में लगता है लेकिन वो इससे ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। जैसे कि अगर किसी बच्चे को खाँसी जुकाम है और लेकिन उसको तेज़ बुखार भी आ रहा है और 3 दिन से ऊपर हो गया है तो उसमें सतर्क होने की ज़रूरत है। किसी बच्चे को खाँसी जुकाम के साथ में साँस लेने में दिक्कत हो रही है, ठीक है? या एक एब्नॉर्मल साउंड सुनाई दे रही है साँस लेने में, उसको कोई एक आवाज़ आ रही है जो पहले नहीं आती थी। दूसरी चीज़ है कि अगर उसको खाना-पीना भी छूट गया है, अगर बच्चा खा पी नहीं पा रहा है, बच्चे को डिहाइड्रेशन हो रहा है, यानी कि बच्चे का पेशाब कम हो रहा है, गला सूख रहा है, बच्चा पानी के पीछे भाग रहा है, तो ये भी डेंजर साइन है। और अगर उसी खाँसी के साथ में अगर ये मदर पेरेंट्स को ये पता हो कि जब जब भी वो किसी डॉक्टर के पास अब तक गए हैं, वो डॉक्टर साहब हर बार बता देते हैं कि आपके बच्चे को निमोनिया हुआ है। तो इसका मतलब है कि आपके बच्चे का सिस्टम जो है वो एक्स्ट्रा सेंसिटिव है। तो ऐसे बच्चों में जब भी अगली बार खाँसी-जुकाम होता है तो उसको हमें नॉर्मली नहीं लेना है। तो अगर ये सारी चीज़ें हैं हमारे साथ में तो हमें जल्दी से इस चीज़ के लिए बच्चों के डॉक्टर से, अपने पीडियाट्रिशियन से कॉन्टैक्ट करना है और इसके लिए इसके बारे में सही सलाह लेनी है। मेरी सभी माता-पिताओं को इसमें एक सलाह और रहेगी कि जो ज़्यादातर खाँसी-जुकाम होते हैं, जो कॉमन कोल्ड वाले होते हैं, वो जनरली वायरल होते हैं। तो उसमें एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं है। और दूसरा ये कि अभी हमने रिसेंटली इतनी खबर सुनी होंगी कि कफ सिरप कैन बी डेंजरस टू लाइफ, उनसे जीवन को खतरा हो सकता है। तो कोई भी ओवर द काउंटर एंटीबायोटिक और कफ सिरप प्लीज़ ना खरीदें। ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं कि इसे अपने डॉक्टर की ज़रूर सलाह लें कि एंटीबायोटिक देनी है बच्चे को या नहीं देनी है, कफ सिरप देना है तो कौन सा देना है और कितनी डोज़ में देना है, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है? तो इसलिए सेल्फ मेडिकेशन ना करें और एक एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर लें। क्योंकि ये सिंपल है कि अगर बचपन सुरक्षित तब परिवार निश्चिंत।